नमस्कार, मैं हूँ सुकृति रॉय चैटर्जी और बोल स्काई में आप सभी का स्वागत है। ठंड के मौसम में सर्दी खांसी होना तो आम बात है, लेकिन गर्भावस्था में इम्यूनिटी सिस्टम के कमजोर होने की वजह से वायरल इन्फेक्शन होने का खतरा ज्यादा रहता है। इसलिए महिलाओं को अपना खास ख्याल रखने की जरूरत है। सर्दी जुकाम होने पर किसी भी गर्भवती महिला को बिना डॉक्टर की सलाह के दवा नहीं लेनी चाहिए, लेकिन इन घरेलू नुस्खों के जरिए बचाव जरूर कर ले। तो चलिए जाने वो कौन से घरेलू नुस्खे हैं जिनके जरिए खांसी और सर्दी से बचा जा सकता है। ज्यादा ही खांसी की समस्या होने पर गर्भवती महिलाओं को केवल गुनगुना पानी पीना चाहिए। इसके अलावा तुलसी, अदरक, शहद वाली चाय पीने से भी जुकाम और खांसी में राहत मिल सकती है और इसमें किसी तरह का साइड इफेक्ट भी नहीं होता। भाप से भी मिलती है मदद। अगर सर्दी होने पर बंदनाक परेशान कर रही है तो गर्म पानी की भाप ले। किसी बर्तन में पानी गर्म करके उसके ऊपर चेहरे को ले आएं और सिर को तौलिए से ढक लें। इससे बंदनाक खुल जाएगी और सर में हो रही दर्द से भी आराम मिल जाएगा। ढक कर रहें। गर्भावस्था में महिलाओं को खुद का ज्यादा ध्यान रखना चाहिए। शरीर को गर्म कपड़ों से ढक कर रखें, क्योंकि जुकाम के बाद बुखार होने पर ठंड लगती है, जो गर्भस्थ शिशु की सेहत के लिए भी ठीक नहीं है। यूकेलिप्टस का तेल। अगर सर्दी होने पर बंदनाक से परेशानी हो रही है तो तकिए पर कुछ बूंदे यूकेलिप्टस के तेल की डालकर सो जाएं। नाक में यूकेलिप्टस की महक जाएगी तो नींद अच्छी आएगी और बंदनाक में राहत मिलेगी। तुलसी और पुदीने का उपाय। 5 से 7 तुलसी एवं पुदीने के पत्तों को पानी में उबालकर सेवन करें। इससे खांसी ठीक हो जाती है। ये बहुत लाभदायक होता है। बासी खाना ना खाएं। अपने शरीर को संक्रमण से दूर रखने के लिए खान पान पर विशेष ध्यान दें। कफ बनाने वाली चीजें ना खाएं। इस वक्त ना तो बहुत ठंडा खाएं और ना ही बहुत गर्म। सूप और हरी पत्तेदार सब्जियों का इस्तेमाल ज्यादा करें। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। ऐसी ही कई अन्य जानकारियों के लिए बने रहिए हमारे साथ।